Thanks. So we were telling about relays originally. This is the basic relay part. Now, better you will be able to chat only to me. Raising hand dot may not making sense to me because I am unable to see entire people's video. So better to give chat requirement only. Well, we are discussing about relays. It is like this. It will be having a sensing section and it will be have a second part, which is for another circuit. In the left hand side, you will be seeing just a relay part, which is sensing or it is actuating the relay coil. And in the second part, you will be seeing two contacts. One is normally open and one section is normally closed. When the relay is actuated, the normally closed contact will open and normally open contact will close. We have discussed previously also, this is happening in relays. The contacts, they are known as potential free contacts. Potential free contact. क्यों कोई potential उसमें नहीं है. तो left side का circuit DC voltage भी हो सकता है, AC voltage हो सकता है, और right side circuit AC हो सकता है, DC हो सकता है, दोनों सर्क्यूट पे कोई संबंध नहीं है. सो दिस इज द रिले एंड द कॉन्टैक्ट्स मे बी नोन एज पोटेंशियल फ्री कॉन्टैक्ट्स. सो दिस इज जस्ट अ स्नैपशॉट ऑफ अवर रिले. आई होप द टाइम हैज स्टार्टेड राइट नाउ. आई विल जस्ट गो थ्रू अवर ओरिजिनल लेसन्स एंड ऑब्वियसली वंस अगेन दिस इज ब्लेंडर लर्निंग विद योर क्लासरूम ब्रॉट यू बाय DGT होस्टेड बाय नेमी एंड दिस इज को-होस्टेड बाय NSTA Calicut. My name is Prasad, and this section you might have seen. अभी आप देखा होगा ऐसा चीज when you have visited substation or power station or some factory setups also. Okay, so the control panel so this is known as control panel. Oh, sorry, the slides are moving fast. Net is slow. Okay, so these are control panel, and on the right side you will be seeing some items which will be known as relays. Left side cubicle or control panels है, उसमें बहुत सारा चीजें हम तो बताया वो है स्विच गियर. स्विच गियर का बहुत सारा कंपोनेंट उसमें होगा. इसी समय हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है वो है हमारा प्रोटेक्टिव रिले. प्रोटेक्टिव रिले का एक पिक्चर आप राइट साइड पे दिखता है. यू आर सीइंग ए पिक्चर ऑफ रिले ऑन द राइट साइड. ओके, सो दैट बी आवर टॉपिक टुडे. इट इज नोन एज फंक्शनल रिलेस. फंक्शनल रिलेस. सो ए रिले, नॉर्मल रिले एंड फंक्शनल रिले, क्या डिफरेंस है? ये है डिफरेंस. फंक्शनल रिले कोई काम के लिए होगा, कोई फंक्शन के लिए होगा. सम फंक्शन विल बी परफॉर्म बाय दिस रिलेस. आई कैन एक्सप्लेन लाइक दिस. यू मे बी स्टडीइंग अबाउट वन वे स्विच, टू वे स्विच, एंड यू मे बी हैविंग डिफरेंट वायरिंग सर्क्यूट्स फॉर वन लैंप कंट्रोल्ड बाय वन स्विच और स्टेयर केस वायरिंग और टनल वायरिंग, हॉस्पिटल वायरिंग. ये सभी वायर्स से जुड़ा हुआ है और कुछ वायर्स भी होगा. तो उसका फंक्शन ये है, फंक्शन का नाम ही है स्टेयर केस वायरिंग और हॉस्पिटल वायरिंग वगैरह. अभी फंक्शनल रिलेज का अर्थात भी ये है, रिले होगा उसमें, ये रिलेज बहुत सारा करके हमको उसका फंक्शन भी करना होगा. तो ये पिक्चर में आप देखेगा. और What are the objective of this particular session? We'll be just listing out the functional relays. What are the names of functional relay? We should be able to tell by this class. We should be able to tell the names of few functional relays.
from this section onwards, please listen carefully. You should be able to list the functional list. Then we should be able to explain functional relays operation. Explain the operation. Kaisa kaam karta hai wo bhi batayega. Or protection scheme. Hum to functional relay ke baare mein batata hai. Ye functional relay kidhar use karta hai. Jaisa alternator mein kab, transformer mein kab, transmission line mein kab, aisa batayega aaj ka class mein. To कुछ बीसी होगा हमारा क्लास में, आप करेक्ट तरीके में सुनना है तो अच्छा समझाना, आप यू विल बी गेटिंग द बेटर नॉलेज ऑन दैट. सो विल बी जस्ट लिस्टिंग द फंक्शनल रिलेज नेम, विल बी टेलिंग अबाउट द ऑपरेशन, विल बी टेलिंग अबाउट द स्कीम्स ऑफ प्रोटेक्शन इन ट्रांसफॉर्मर, अल्टरनेटर एंड ट्रांसमिशन रिलेज विथ रेस्पेक्ट टू द पर्टिकुलर फंक्शनल रिलेज. सही है क्या? हम जाएंगे फर्दर. सो दीज आर द names of relays. अभी आप देख सकता है functional relay का नाम. First one, induction type over current relay. Induction type over current. Okay, और non-directional है वो. Induction type over current, non-directional relay. So over current. Okay, so we'll tell why it is. We'll just tell the names first. Induction type over current, non-directional relay. Next is induction type power reverse. Differential relay, distance relay, differential relay, and translay scheme. If you are having some note, please note it out. We'll just discuss one by one everything. Induction type over current relay, induction type power reverse relay, distance relay, differential relay, translay scheme. I'll request you to put, if you are using mobile, in the landscape mode. That will be better visible. For our further proceedings, it will be better. You please put it in your landscape style. So, physical structure kaise hota hai? Abhi dekhta hai. Left side pe analog type protective relay. Abhi hum pura tarah bata diya protective relay hai. किधर यूज करता है पैनल भी देख लिया. एंड एक्चुअली द फिजिकल पिक्चर यू विल बी सीइंग लेफ्ट साइड द एनालॉग रिले एंड द राइट साइड द न्यू टेक्नोलॉजी डिजिटल रिले. लेफ्ट साइड पे एनालॉग रिले है, पुराना वाला भी यूज करता है, अभी भी जो इंस्टॉलेशन पे है वो सही है, वो अभी भी यूज करता है. एंड द राइट साइड यू विल बी सीइंग द लेटेस्ट टेक्नोलॉजी ऑफ द डिजिटल रिलेज. वॉट एवर इट मे बी, डिजिटल और एनालॉग, the face basic requirements will be the same or basic idea will be the same. aap jaye to isme digital aa gaya to usme se zyada parameters set kar sakta hai, lekin ab aap analog ke idea ho gaya to aapko aasan hoga digital kaam karne ke liye bhi. Okay, so these are the physical feature or picture of relays in the right left side analog and the right side digital part. And before going to this item, we should be knowing this item very critically. अब ये इसका जानकारी बहुत सारा होना है, ये क्या काम करता है इसमें. तो देख सकता है एक लाइन है, मेन बस बार से नीचे आता है, ये हमारा पावर लाइन है. हमारा पावर लाइन है, बस बार से नीचे आता है, वो सर्क्यूट ब्रेकर से एक करंट ट्रांसफॉर्मर के प्राइमरी से जाता है. ओके, तो ये है हमारा मेन पावर लाइन, उसका प्रोटेक्शन होना है. मेन पावर लाइन है, उसका प्रोटेक्शन होना है. तो क्या क्या कॉम्पोनेंट्स है उसमें? बस बार है, उसके बाद सर्क्यूट ब्रेकर है, और जाता है सीधा हमारा लोड पे. उसके साथ कोई सीटी का प्राइमरी भी है, प्राइमरी. सो दिस इज द पावर लाइन और द एरिया टू बी प्रोटेक्टेड. इन द प्रोटेक्शन एरिया, सर्क्यूट ब्रेकर को ओपन कर सकता है, क्लोज कर सकता है. तो सर्क्यूट ब्रेकर, व्हेन इट इज ओपनड, द टोटल लोड विल बी रिमूव्ड. व्हेन द सर्क्यूट ब्रेकर इज क्लोज्ड, the load will be activated. Okay, now in the right side we will be seeing the protective relay, a simple form of protective relay. From the CT primary this is going to secondary relay coil. So power section mein CT hai, CT se problem sense karke relay coil ko jata hai. When high current is flowing, normal current ho gaya to relay coil actuate nahi hoga. When normal current flow hota hai, सीटी में कुछ करंट होगा लेकिन वो सफिशियंट नहीं रहेगा रिले कोइल एक्चुएट करने के लिए. नॉर्मल करंट पावर फ्लो होता है, उसी समय सीटी में कुछ वोल्टेज होता है और
रिले कॉइल में भी कुछ वोल्टेज होगा लेकिन वो पर्याप्त नहीं होगा और सफिशियंट नहीं होगा वो एक्चुएट करने के लिए, क्योंकि ये अभी नॉर्मल कंडीशन है। अभी सोचो ए फॉल्ट कंडीशन, एफ जो लिखा है उसी कंडीशन पे कोई फॉल्ट आ गया, बहुत खतरनाक करंट आता है, हेवी करंट आता है। व्हेन द हेवी करंट इज फ्लोइंग द सीटी प्राइमरी वोल्टेज विल बी इंक्रीज्ड, सीटी का प्राइमरी वोल्टेज डेफिनेटली इंक्रीज करेगा, रिले कोइल पे भी ज्यादा वोल्टेज आएगा और ये एक्चुएट करेगा कोइल को, और अभी ये ट्रिप कोइल एक्चुएट होगा, ट्रिप कोइल एक्चुएट होगा, ट्रिप कोइल के लिए और एक बैटरी वोल्टेज भी देता है, ट्रिप कोइल और सेपरेट सर्क्यूट है, तो ट्रिप कोइल एक्चुएट होगा। ट्रिप कोइल एक्चुएट हो गया तो क्या होगा, सर्क्यूट ब्रेकर ओपन होगा, सर्क्यूट ब्रेकर ओपन होगा। तो दिस इज द प्रोटेक्शन व्हाई आई एम टेलिंग इज यू शुड बी नाउ नोइंग रिले कोइल एंड सीटी। ओके सो दिस सेक्शंस काइंडली चेक इट डिटेलली, वी विल बी टेलिंग इन द नेक्स्ट कंडीशंस। ये सीटी यू जस्ट चेक एज सीटी पार्ट एंड दिस एज अ रिले पार्ट, हमको इसका फिर भी एक्सप्लेनेशन करना पड़ेगा। ओके सो सीटी इधर और रिले कॉइल एंड दिस इज द प्रोटेक्शन कॉन्टैक्ट, वी आर जस्ट टेलिंग दिस एज प्रोटेक्शन कॉन्टैक्ट। अगला सर्क्यूट में हम इतना ही बात करेंगे, वी विल बी टेलिंग इन द नेक्स्ट स्लाइड्स ओनली अबाउट सीटी द रिले कॉइल एंड प्रोटेक्शन कॉन्टैक्ट्स, यू शुड बी अंडरस्टैंडिंग ऑल अदर एक्टिविटीज हैपनिंग। आई विल जस्ट रिवाइज एवरीथिंग बिकॉज दिस इज अ क्रूशियल पार्ट। वी आर हैविंग द मेन पावर लाइन through circuit breaker, it is going down and circuit breaker can open and close under any condition, normal condition or fault condition. Normal condition socho it is going through the line and CT will be having very lesser voltage, CT mein lesser voltage ho gaya to relay coil actuate nahi hoga, actuate nahi ho gaya to a trip contact contact nahi hoga, koi प्रॉब्लम ये फॉल्ट पे होता है, फॉल्ट लाइन पे कोई प्रॉब्लम होता है उसी समय होगा, ये सीटी पे ज्यादा वोल्टेज आएगा, सीटी पे ज्यादा वोल्टेज आएगा और रिले कोइल एक्चुएट होगा। ओके सो व्हेन प्रॉब्लम इज हैपनिंग द सीटी विल बी हाईली इंड्यूस सम वोल्टेज एंड द रिले विल बी एक्चुएटेड, दिस कॉन्टैक्ट विल बी क्लोज्ड, व्हेन इट इज क्लोज सर्क्यूट ब्रेकर कैन ऑपरेट। सो दिस इज द फंक्शन ऑफ protective relay. In the next slides what we are going to see only CT and this relay coil and we'll be telling about only this contact. अभी जानकारी हो गया तो हम अगले स्लाइड पर जाएंगे, उससे हमारा नेक्स्ट कंडीशन होगा। ओके सो लेट अस गो टू द नेक्स्ट स्क्रीन। सो हियर यू विल बी सीइंग द इंडक्शन ओवर करंट रिले, इसका नाम है ओवर करंट रिले, आई विल स्लोली एक्सप्लेन, डोंट वरी। This is known as over current relay, non directional. Over current relay है और non directional relay भी है। आप कोई पढ़ने का आवश्यकता नहीं है अभी, you don't read everything, I'll explain. When you are getting the PPT, you can read that. Okay. So this is over current relay and it is non directional. What does this mean? When over current is there, normal current में कोई problem नहीं, वो आसान से काम करेगा, कोई ओवर करंट है तो वो वर्क करेगा। एंड व्हाट इज नॉन डायरेक्शनल, नॉन डायरेक्शनल मींस इफ द करंट फ्लोस फ्रॉम एनी साइड, फ्रॉम वन साइड टू अदर साइड एंड अदर टू दिस साइड, इट विल वर्क, इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ डायरेक्शन ऑफ करंट। कोई भी डायरेक्शन में करंट फ्लो हो गया, देयर इज नो डिफरेंस इन वर्किंग, सो इट इज नोन एज द नॉन डायरेक्शनल रिले। सो यू आर सीइंग द पिक्चर एंड वी आर गोइंग टू डिस्कस इन डिटेल। अभी हमने बताया कुछ समय और कुछ काम करने के लिए, ये रहा एक प्रोटेक्शन रिले का अंदर का चीज, ये देख सकता है इसमें क्या है, एक डिस्क आप देख सकता है जो फिंगर से चेंज कर सकता है, वो एक डिस्क है, वो डिस्क मूव करे तो एक ट्रिप कॉन्टैक्ट क्लोज होगा, ट्रिप कॉन्टैक्ट क्लोज होने का चीज आपने देख लिया एलईडी में। ओके तो आप देखता है एक डिस्क है, एक डिस्क फिंगर से मूव किए तो एक कॉन्टैक्ट आप देख सकते हैं इधर, एक कॉन्टैक्ट मूव करता है, स्पिंडल में एक कॉन्टैक्ट है, वो कॉन्टैक्ट टच करता है और कॉन्टैक्ट होता है। सो दिस इज हैपनिंग, सो दिस इज ए पिक्चर ऑफ ओवर करंट रिले, यू आर सीइंग ए पिक्चर ऑफ ओवर करंट रिले, ध्यान से देखना, यू प्लीज सी केयरफुली, देयर इज अ डिस्क
when the disk is able to move, it will touch a contact. This is our requirement now. We have to rotate, make a disk rotating, or a alarm or a trip contact ko close karna hai. वो है हमारा आवश्यकता अभी. तो ये आपका ओवर करंट रिले है, ऐसा रहेगा ओवर करंट रिले दिखने के लिए. ओवर करंट देखने के लिए ऐसा होगा, क्या क्या है उसमें, ये अंदर का पार्ट है, स्पिंडल है, एक मूव किए तो कोई कॉन्टैक्ट क्लोज होगा. जब कॉन्टैक्ट क्लोज होता है एलईडी लाइट होता है. ओके, सो वी नीड द डिस्क टू बी मूव. अभी डिस्क को मूव करना है. अगले कंडीशन में हम बताएंगे ये डिस्क कैसे मूव करता है वगैरह. Okay, so this is the construction of overcurrent relay, non-directional. And what is happening when the disk is moving? The contact inside this item will be closing. ये contact क्या किसके लिए? हमारा circuit breaker operate करने के लिए करता है. इधर test करने के लिए हम देखता है एक LED चालू होता है. Okay, so कैसे ये काम करता है, कैसे disk move होता है, उसके बारे में अगला slide पे देखता है. So this is the लाइंस. आपका नीमी टेक्स्ट में भी ऐसा फिगर देखेगा. अब इसमें क्या क्या है हम पहले एक बार बताएंगे. तो फ्रॉम सीटी, अभी आपको जानकारी है प्राइमरी सीटी से आता है, कोई सीटी से. सीटी आपको जानकारी है, पहले हमने देख लिया सीटी से कोई सर्क्यूट आता है. और बाहर ऊपर में देखे तो आप देख सकता है ट्रिप सर्क्यूट में. सो इन द बॉटम, नीचे में देखे तो सीटी से है, ऊपर में देखे तो ट्रिप सर्क्यूट में. ये दोनों सर्क्यूट पहले ही हमने बता दिया किधर जाता है. अभी हम अगले स्लाइड में एक एक सेक्शन करके देखेंगे. तो ये ही सर्क्यूट फ्रॉम सीटी. आई एम पुटिंग ओनली द सिंबल सर्क्यूट फ्रॉम सीटी. सो सीटी से, सीटी तो किधर है, हमारा मेन लाइन में. कोई लाइन प्रोटेक्ट करना है, उसी लाइन पे सीटी दिया है. सीटी तो करंट ट्रांसफॉर्मर. सो सीटी तो किधर दिया है, द मेन लाइन में किसका प्रोटेक्शन देना है. ओके, सो किसका प्रोटेक्शन देना है, उसमें ये सीटी दे दिया है. ये सीटी से ले लिया है हमारा लाइन. तो वे कैसा जाता है हम अभी बताएंगे. आप देख सकता है, सो सीटी से ऐसा आता है. ये प्राइमरी वाइंडिंग एक मैग्नेट में दे दिया है, ये मैग्नेट में. ओके, प्राइमरी वाइंडिंग एक प्राइमरी मैग्नेट में दे दिया है. सो सीटी का इनपुट अभी कोई मैग्नेट में, कोई कॉइल में दे दिया है. ये कॉइल में इतना ही डिफरेंस है, ये कॉइल में बहुत सारा टैपिंग से. क्योंकि कम करंट है तो कम टैपिंग लेगा, ज्यादा करंट है तो ज्यादा टैपिंग लेगा. एक ही इंस्ट्रूमेंट में हमारा बहुत नंबर ऑफ टैपिंग्स रहेगा. ये बताता है करंट सेटिंग मल्टीप्लायर, इफ यू नो बिफोर आई टोल्ड इन द प्रीवियस क्लास. सो दिस इज द करंट सेटिंग मल्टीप्लायर एंड दिस इज द item to select current setting. Okay, so this is the area where the current it is coming from CT. Okay, so this is one circuit from CT. CT से एक magnet से जाता है, उधर coil रहेगा, एक coil रहेगा वो magnetized बन जाएगा. Okay, so this is the primary winding. Why the tappings are given, you should be knowing. क्योंकि एक single instrument में हमको बहुत सारा current setting ले सकता है. वो 50 एम्पीयर का सेट कर सकता है, 75 एम्पीयर का कर सकता है, 100 एम्पीयर का कर सकता है, 125 का, 150 का. ऐसा सेट करना है तो ये कॉइल को टैपिंग करना है, ये टैपिंग में आपको सेलेक्ट करना है. तो ये टैपिंग सेलेक्ट करने का सर्क्यूट है ऐसा, आप देख लिया. सो दिस सर्क्यूट, इट इज वन ऑफ द सर्क्यूट विच इज सेंसिंग द करंट फ्रॉम सीटी. ओके, सो दिस इज वन पार्ट. एंड द नेक्स्ट सर्क्यूट you will be seeing a disk. This is the next circuit. The main circuit का एक part दिखता है अभी. ये circuit में क्या होता है, एक pointer है. ये pointer में क्या है, ये pointer में इतना ही है. ये disk जब move करता है rotate करेगा, disk move rotate करेगा, rotate किए तो क्या होगा, ये contact close होगा. Okay, तो ये contact close होगा, ये close हो गया तो वो बाहर जाता है, वो ही होगा trip circuit में. So, कोई प्रॉब्लम सीटी से डिटेक्ट करता है, हमारा प्राइमरी मैग्नेट कॉइल पिछले फिगर में हमने देख लिया, वो सेंस करता है, वो डिस्क रोटेट करे तो ये कॉन्टैक्ट क्लोज होगा. ये कॉन्टैक्ट क्लोज हो गया तो क्या होगा, इट विल बी गोइंग टू द नेक्स्ट प्रोटेक्शन डिवाइस. मे बी इट इज ए सर्क्यूट ब्रेकर स्ट्रिपिंग. सो दीज आर द सर्क्यूट हैपनिंग. एंड हमको डिस्क रोटेट कराना है, वी हैव टू मेक द डिस्क रोटेट. ओके,
Now, this is the next part. We have to make this disc rotate. This is with respect to induction motor operation. This is with respect to induction motor operation. Yes. आप देख सकता है डिस्क और ये प्राइमरी वाइंडिंग में आने वाला लाइन है, लेकिन ये सिंगल प्राइमरी वाइंडिंग है तो ये डिस्क रोटेट नहीं करेगा. विथ ए सिंगल वाइंडिंग ऑफ प्राइमरी इट विल नॉट रोटेट. ओके, वी नो द वर्किंग ऑफ मोटर. अभी आपको नहीं जानता है तो हमको ये सिंपल बात बनेंगे, ये मोटर और डिस्क रोटेट करना है तो उसमें दो फ्लक्स होना ही है. दो फ्लक्स हो गया तो डिस्क में दो सेपरेट टॉर्क आएगा, उसके अनुसार वो रोटेट करेगा. ओके, सो टू मेक दिस डिस्क रोटेशन वी आर क्रिएटिंग वन मोर वाइंडिंग. इट इज नोन एज सेकेंडरी वाइंडिंग. ओके, दिस इज नोन एज सेकेंडरी वाइंडिंग. ये सेकेंडरी वाइंडिंग पूरा क्लोज्ड है. ये सेकेंडरी वाइंडिंग पूरा क्लोज्ड वाइंडिंग है. सर कैसा क्लोज्ड है आप देख सकता है उसका पिक्चर. ऐसा दिया है उसका वाइंडिंग. सो इफ यू आर सीइंग द वाइंडिंग इट इज बाउंड लाइक दिस इन द सेकेंडरी पार्ट. थ्रू दिस पार्ट द सेकेंडरी पार्ट इट इज बाउंड. सो द प्राइमरी पार्ट इट इज सेपरेट, सेकेंडरी पार्ट इज सेपरेट. एंड बिकॉज ऑफ दैट व्हाट हैपेंस, देयर विल बी टू सेपरेट फ्लक्सेस. When there are two separate fluxes, the disc will rotate. Okay, so this section, it is similar to our induction motor. So we have seen three separate section, from the CT to the PT, which is going from disc, and the disc rotating system. With this, all this condition, the disc will rotate, and this will be the final condition. We'll be seeing the working like this. Abhi koi problem ho gaya, main line mein koi problem ho gaya, hamara CT mein sense karega. सिटी में सेंस करेगा. सो सिटी से आता है करंट और वो प्राइमरी पॉइंट में आएगा. सो इट इज गोइंग टू द प्राइमरी वाइंडिंग. ओके, यू विल बी सीइंग द प्राइमरी वाइंडिंग एंड सम फ्लक्स विल बी लिंक थ्रू द सेकेंडरी वाइंडिंग. एंड प्राइमरी वाइंडिंग इज देयर एंड हियर सेकेंडरी वाइंडिंग इज देयर. बिकॉज ऑफ द टू फ्लक्सेस द डिस्क विल रोटेट. बिकॉज द टू फ्लक्सेस द डिस्क विल रोटेट. सो The disc will rotate in both directions. Disc दोनों साइड पे रोटेट कर सकता है. ओके, सो दोनों डायरेक्शन पे रोटेट कर सकता है. एक डायरेक्शन में एक टाइम के बाद ये क्लोज होगा. सो वेन द डिस्क इज मूविंग इट विल बी क्लोजिंग द कॉन्टैक्ट आफ्टर ए पर्टिकुलर टाइम. ओके, आफ्टर अ पर्टिकुलर टाइम द कॉन्टैक्ट विल बी क्लोज्ड. एंड द कॉन्टैक्ट्स आर क्लोज्ड, इट विल बी गिविंग ए कमांड टू द ट्रिप सर्क्यूट. दैट इज ऑपरेशन ऑफ दिस टाइमर, दिस रिले. So this is working as overcurrent relay and it is non-directional. Sabhi direction mein wo kaam karega. Aur isko batata hai overcurrent relay non-directional. So this is the structure and operation of overcurrent relay. Okay, I hope you are clear. And in previous condition somebody was asking why वोल्टेज हैज बीन सेपरेट, वोल्टेज हैज बीन गिवन टू रिले सेक्शन. प्रोटेक्टिव रिले में क्यों एक सेपरेट ऑपरेटिंग वोल्टेज दे दिया है, अभी भी बता दिया. ओके, आई जस्ट गो फास्ट वंस अगेन. दिस इज अ क्रूशियल पार्ट. इफ यू आर नॉट क्लियर अबाउट दिस आइटम इन द नेक्स्ट स्कीम्स यू वॉन्ट बी अंडरस्टैंडिंग. ओके, so let me go fast because it is a big session. If you are not clearing, we will not be able to complete this item. I'll just fast go back for rotor section. Please clearly understand, I'll be putting separate section a picture ka. Okay, so this is our direct non-directional overcurrent relay. Simple baat ye hai, jab overcurrent hai ye trip karna hai wo hi. Okay, koi overcurrent hai to trip karna hai. To कौन सा ट्रिप है? ट्रिप सर्क्यूट में एक कॉन्टैक्ट क्लोज होगा. ट्रिप सर्क्यूट में कोई कॉन्टैक्ट क्लोज होगा. अभी इसी डायरेक्शन में कोई है, किधर है ट्रिप कॉन्टैक्ट? सो प्लीज क्लियरली अंडरस्टैंड और हियर व्हाट आई एम टेलिंग. दिस इज अ इंपॉर्टेंट सेशन. वंस यू आर अंडरस्टैंडिंग, यू विल बी एबल टू क्लियरली एक्सप्लेन द फर्दर स्कीम्स. Please stop chatting in between you.
बाकी सभी का प्रॉब्लम होगा, प्लीज स्टॉप चैटिंग, प्लीज हियर इफ यू आर एबल टू. सो देयर आर थ्री सेक्शन. वन इज द फॉल्ट डिटेक्शन सेक्शन फ्रॉम सीटी. कोई प्रॉब्लम हो गया तो लाइन पे ज्यादा करंट आएगा, वो सीटी से डिटेक्ट होगा. सो सीटी से कैसे डिटेक्ट होता है, ये प्राइमरी ऑफ द मैग्नेट से जाता है और इसका टर्न्स हमको चेक कर सकता है, ये वापस आता है प्राइमरी सीटी से. ओके, इसमें क्या होता है, ज्यादा करंट है तो इसमें मैग्नेटिक फ्लक्स होगा और इसका टैपिंग किसके लिए, इसका टैपिंग इसके लिए कितना करंट उसमें आ सकता है वो बताने के लिए. ओके, सो दिस इज हैपनिंग इन द प्राइमरी पार्ट एंड देयर इज अ सेकेंडरी वाइंडिंग इन द सेक्शन. व्हाई इट इज रिक्वायर्ड, बिकॉज ये डिस्क रोटेट करना है तो देयर शुड बी टू सेपरेट फ्लक्सेस. सो उसके लिए मोटर जब कैसे काम करता है, उसके लिए ये दो फ्लक्स दे दिया. ओके, सो ये दोनों फ्लक्स जब आता है ये डिस्क रोटेट होगा, जब ये रोटेट होगा डिस्क, ये कॉन्टैक्ट क्लोज होता है. जब ये कॉन्टैक्ट क्लोज होता है, इट विल बी गोइंग टू द ट्रिप सर्क्यूट. क्या है ट्रिप सर्क्यूट वर्किंग, ट्रिप सर्क्यूट विल इनिशिएट द एक्शन ऑफ सर्क्यूट ब्रेकर. सो दिस इज अबाउट ओवर करंट रिले, इट इज नॉन डायरेक्शनल. ओके, सो दिस इज द वर्किंग पार्ट. नाउ वी विल बी गोइंग टू द नेक्स्ट सेशन. आई होप यू आर क्लियर अबाउट दिस induction type over current relay, so the working of this item. Okay, with this only you will be able to understand further. So there is a primary part and a secondary part. This is the total session. Okay, so I explained this text is available here, and the next section is directional power relay. Abhi जो काम हमने पहले बता दिया वो तो ओवर करंट रिले का है, अभी बताएंगे पावर रिले का पार्ट. ओके, सो दिस इज रिवर्स पावर रिले. रिवर्स पावर रिले, सो व्हाई रिवर्स पावर रिले सर्किट, उसके बारे में बताएंगे. सोचो आपके पास एक अल्टरनेटर है, अल्टरनेटर चालू हो गया है. इफ द अल्टरनेटर इज इट इज वर्किंग, इफ निमी वी सी एडमिनिस्ट्रेटर काइंडली टर्न ऑफ द चैट प्लीज. सो दिस इज द रिवर्स पावर रिले. उसके क्यों बताता है अभी, ये इसके लिए व्हेन डायरेक्शनल पावर रिलीज देयर, प्लीज यू कैन सी हियर, इट इज द डायरेक्शनल पावर रिले. आई एम टेलिंग व्हाई इट इज रिक्वायर्ड. ओके, यू आर हैविंग एन अल्टरनेटर एंड इट इज वर्किंग. Okay, if alternator is working and if the prime mover is stopping, then what is the problem? The prime mover may be taking power from the line. So, abhi alternator hota hai, wo bahar current deta hai. Koi problem hoye to wo reverse power lega. It will take power in the opposite direction and it may create problem. So, in that direct condition, we'll be using this sort of relay. It is known as directional power relay. When the power is reversed, it will detect and it will be closed down the circuit breaker. So we'll see how it is working. So there are two incoming. One is from PT. Supply voltage ka voltage measure karega PT sir. So one section is there from PT and one section is from CT. So we are having two section. One is from PT, which is measuring the voltage, and one is from CT. And it will be separately having two fluxes, and obviously the disc will be working. And the difference is there be a controlling torque. In one direction, the total rotation will be blocked. There be a control spring, and the control spring will work only in one direction. There be two separate forces. In one direction, the disc will not rotate because of some control spring. In opposite direction only, it will work. Okay. So in the normal working condition, the disc
will be, the disk will be blocked. Then the power will be flowing correctly in one direction. अभी सोचो ये power relay है, दो sensing आता है PT से और CT से. अभी एक line का voltage और current sense करता है और disk में कोई torque आएगा, disk rotate करने का तरीका भी check कर लेगा. The disk will start rotation, but in one direction it will not rotate because there is a protection spring. A spring दिया है. In one direction it will not rotate, and in opposite direction it will be easily rotating. Okay, so this is happening in one condition. Now, if the problem is there, in case there is a power reverse, जो direction में नहीं आता है problem होता है, उसी direction में काम करेगा. So that will be sensed by the current when the direction changes in the current coil. When the direction changes in current coil, it will be blocking the or it will be rotating in original direction and it will be closing the trip circuit. So this will be working only in one direction, which is the reverse power condition, and that will be protected. So this is happening in directional power relay. So what is directional power relay doing? The directional power relay work when the direction of power is reversed. The condition is like this: when the alternator sort of things, when it is reversing, when the alternator is changing to synchronous motor, कोई reason में उसका prime work खराब हो गया तो alternator बाहर supply देने के लिए बदले में वो अंदर power लेता है. तो power क्या होगा? Power reverse होता है. ऐसा नहीं काम करना है, उसी समय stop करना है. When it has to be stopped, this circuit will work and that will be operating the power reversal. So we listed the function only. It is having a function to stop the power reverse. Okay, so this is the text for that. Now, अभी हम देखेंगे inductional directional overcurrent relay. Overcurrent relay non के बारे में बताया अभी. Now this is directional overcurrent relay. So we'll be seeing two sections here. There are two sections. There are two sections that only making the difference. There are two section. You'll be seeing one section as non-directional element. And one section as directional element. One section as directional element. जो काम और working पहले बता दिया वो ही है इधर भी. There is not much difference in the working, but this is happening in two conditions. In the total section, there are two parts. One is directional element. What is directional element? When the current is there, it will be detecting only in one direction. Okay, it will be detecting only one direction. So that is known as directional overcurrent relay. Okay, and the next part, it is directional element. So as if in our power reverse relay, this element will be seeing the direction has to be work. अभी हम देखेंगे किधर से input आ रहा है. One input, it is from PT. So system का voltage सभी समय वो check करेगा. दूसरा क्या है? दूसरा from CT, the current direction. Current direction, the current will be detected from this item. So okay, so these are the two sections. These are the two sections. One is directional element and one is non-directional element. Slowly we'll be discussing what is happening here. Okay, this is a bit complicated. I just detail it all about. This is a non-directional element. ये current sense करेगा. और ये directional element है. एक ही direction में current को detect करेगा. ये काम करेगा. Okay, so how it is working we'll be seeing. When overcurrent it is detected by this section, that is non-directional area. It is working first. Just change the color. So from current coil, it is coming like this through the part. Some current will be detected through this part. Okay. So in case of fault current, it will be having higher current. From CT, it is having higher current. Fault current ho gaya. Voltage अभी भी है लेकिन ज्यादा current आता है. ये current ज्यादा हो गया तो ये sense करेगा. ये क्या करता है? ये इधर भी जाता है. दूसरा नीचे में एक magnet है, उधर भी जाता है. So here also the flux will be high. When the flux is high, this will be connected to the secondary of the lower element. So effectively, this disk will be rotating.
this disk will be rotating. Okay, so let us say the voltage is available in the PT. When a high current it is available, I'll explain further. First, voltage is available. When heavy current it is flowing through this circuit, this circuit conduct will close. This circuit will close. Okay, that is a directional element. So, pehla check ye hai wo ek direction mein aur dusra direction mein. So, when it is closing, it is coming here and it is conducting through the secondary of this part. Abhi isko bhi chalu karega. पहले ये कंडीशन में कोई करंट नहीं है. अभी जब ऊपर का ये कॉन्टैक्ट क्लोज किए तो नीचे का कोइल को भी सप्लाई मिलता है. सो वो क्लोज मिलेगा तो फाइनली क्या होगा, ट्रिप सर्क्यूट चालू होगा. सो दिस इज हैपनिंग इन द इंडक्शन डायरेक्शनल ओवर करंट रिले. ओके, आई विल बी जस्ट एक्सप्लेनिंग वंस अगेन बिकॉज इट इज बिट कॉम्प्लिकेटेड मे बी इन द वीसी. So it is having a direction में काम करता है. हमारा अच्छा direction में है तो कोई काम नहीं करेगा. Reverse हो गया तो direction problem हो गया तो काम करेगा. उसके लिए direction element है, वो पहला काम करेगा. और ये जब ज्यादा current आ गया तो काम करेगा. So one by I am telling the working in the normal condition voltage available है. अभी problem आता है, problem आ गया तो CT से ज्यादा current आएगा, इसी direction में current आएगा. Okay, so the disc will rotate, the upper part of the disc will be rotating and this will be closing the contacts 1 and 2. Contact 1 and 2 will be closed. Abhi tak wo closed nahi hai. Let us see where it is going. Ye coil close kiya to wo kidhar jata hai, hum dekhenge. It is going to the bottom of this magnet. So ye magnet bhi abhi chalu hoga. Jab ye chalu hoga, ye disc rotate hoga. When is this disc rotating? When this disc is rotating, it will be creating the trip part. So it will be rotated. Okay. So this is the working of directional overcurrent relay. So there are two elements. One is directional element and one is non-directional element. So ओवर करंट ले है वो. ओवर करंट किसके लिए, ओवर करंट किसके लिए है, ओवर करंट रिले डायरेक्शनल. कोई डायरेक्शन में ओवर करंट है तो चालू होगा, दोनों डायरेक्शन में नहीं होगा, एक ही डायरेक्शन में चालू होगा. ओके, सो हाउ इट इज वर्किंग, दैट इज इंपॉर्टेंट थिंग. वी आर हैविंग टू सेक्शंस, दिस इज डायरेक्शनल एलिमेंट एंड वन इज नॉन डायरेक्शनल एलिमेंट. इट इज वर्किंग विद रेस्पेक्ट टू द अपर पार्ट. व्हेन द अपर पार्ट इज वर्किंग इट इज ओवर, देन द लोअर पार्ट इज वर्किंग. यू कैन सी द लोअर पार्ट secondary magnet it is not completed. When it will be completing? When the only upper part is working. That is the reason it is known as directional over current relay. Okay, now this is direct over current relay. Let us go to the next part. Now the next method is known as distance or impedance relay. Distance or impedance relay. Okay, so let us see, this is a scheme. This is a scheme of protection. AG है तो generating station सोचो, कोई जगह से power आता है और A एक section है. A और B एक zone बता सकता है, एक zone और एक section. It will be known as one section or one part. And B is the starting of next section. Okay. अभी ये distance क्यों बता तो? Why the distance? अभी हमारे पास सर्किट ब्रेकर कितना है, वील सी हाउ मेनी सर्किट ब्रेकर्स आर देयर. सो दिस इज वन सर्किट ब्रेकर हियर एंड दिस इज अनदर सर्किट ब्रेकर इन दिस जोन एंड दिस विल बी नेक्स्ट सर्किट ब्रेकर इन द जोन नेक्स्ट पार्ट. सो ए टू बी है तो एक जोन है प्रोटेक्शन करने के लिए, बी से लेके बाहर में वो दूसरा सेक्शन है. तो ए और बी के बीच में कोई प्रॉब्लम हो गया तो ये सर्किट ब्रेकर में कोई एक ट्रिप होना है. सो ये डिस्टेंस के अनुसार ये ट्रिप होगा. डिस्टेंस के अनुसार ये किधर यूज करता है, ये यूज करता है ट्रांसमिशन लाइन में और डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में. डिस्टेंस के अनुसार सबस्टेशन के आसपास से लेके कुछ दूर तक ये सर्किट ब्रेकर काम करेगा, उसके बाद दूसरा सर्किट ब्रेकर काम करेगा. सो ये कैसे काम करता है वो अभी बताएंगे.
उसका नाम है डिस्टेंस और इम्पीडेंस रिले. ओके, इम्पीडेंस तो क्या है, इम्पीडेंस क्या है अभी, इट इज द रेशियो ऑफ वोल्टेज एंड करंट. ओके, इम्पीडेंस इज द रेशियो ऑफ वोल्टेज डिवाइडेड बाई करंट. इन एसी इट इज द रेशियो ऑफ वोल्टेज एंड करंट. ओके, सो दिस इम्पीडेंस विल बी कंटिन्यूअसली मॉनिटर्ड. This impedance will be continuously monitored by the relay. This impedance will be continuously monitored by the relay. How? Because it is monitoring the voltage from PT. PT से voltage measure करता है, CT से current measure करता है. हमारे पास क्या है? Voltage और current. और इसका ratio continuously check करता है. Okay. So there is a impedance relay. इम्पीडेंस रिले इनपुट क्या है, इम्पीडेंस रिले का इनपुट ये है, वोल्टेज भी रहेगा और करंट भी रहेगा. वोल्टेज मिलेगा, करंट भी लेगा और रेशियो चेक करता है, वोल्टेज डिवाइडेड बाय करंट. सो दैट इज नोन एज द इम्पीडेंस. सो प्रॉब्लम कोई नहीं है तो, इफ देयर इज नो प्रॉब्लम, इट इज गुड इम्पीडेंस एंड इट विल नॉट ट्रिप. एंड नाउ यू थिंक सम प्रॉब्लम इज हैपनिंग एट दिस कंडीशन. इफ देयर इज अ फॉल्ट इन F1, F1 में कोई प्रॉब्लम हो गया, F1 में प्रॉब्लम हो गया तो क्या होगा, सडनली द करंट विल बी इंक्रीज. दैट इज द प्रॉब्लम विद रिस्पेक्ट टू करंट, द करंट विल बी इंक्रीजिंग. अब सोचो कोई शॉर्ट सर्क्यूट हो गया, शॉर्ट सर्क्यूट हो गया तो करंट को क्या, वोल्टेज को क्या होगा, वोल्टेज विल बी कमिंग डाउन. ओके, सर्क्यूट में कोई शॉर्ट सर्क्यूट हो गया तो करंट बर्थ इंक्रीज होगा और वोल्टेज सडनली डिक्रीज होगा, जरूर. सो वोल्टेज और करंट का रेशियो दैट इज नॉट एज इम्पीडेंस, इम्पीडेंस कम होगा. तो ये इम्पीडेंस ले अभी इम्पीडेंस मॉनिट करता है और इम्पीडेंस चेंज हो गया तो ये ट्रिप होगा. ये रिले क्या करेगा, सर्क्यूट ब्रेकर बताएगा ट्रिप होने के लिए. सर्क्यूट ब्रेकर विल बी ट्रिप विद द इम्पीडेंस रिले. सो द इम्पीडेंस ऑफ दिस सोल अभी ए से लेके बी तक ये इम्पीडेंस रिले काम करेगा. अभी बी से लेके बाहर में तो और इम्पीडेंस रिले उसमें दे देंगे, वो चेक करके वो जोन रिमूव करेंगे. ओके, सो ये जोन वाइज प्रोटेक्शन हो गया. इतना डिस्टेंस में ये सर्क्यूट ब्रेकर काम करेगा और बी सेक्शन से बाद है तो ऐसा सर्क्यूट ब्रेकर उधर रहेगा, वो काम करेगा. सो विद रिस्पेक्ट टू डिस्टेंस ओनली इट विल बी वर्किंग एंड दैट इज नोन एज डिस्टेंस और इम्पीडेंस रिले. दोनों एक ही है. क्यों, क्या बताता है वो इम्पीडेंस, बिकॉज दिस रिले इट इज मॉनिटरिंग द इम्पीडेंस ओवर ए पर्टिकुलर सेक्शन. ओके, so let us me explain again what is impedance distance relay or impedance relay. It is monitoring the impedance of a particular distance. How it is monitoring the voltage measure karta hai, current measure karta hai, kaise, voltage PT se aur current CT se, wo dono measure karke ye ratio check karta hai rehta hai. Abhi koi problem ho gaya aur current increase karta hai, short circuit ho gaya to current increase hoga, current increase kiya to voltage kam hoga, voltage kam hoga, करंट इंक्रीज किया तो उसका रेशियो चेंज करता है. व्हेन द रेशियो इज डिफरेंट इट विल बी इनिशिएटिंग द ट्रिपिंग ऑफ सर्क्यूट ब्रेकर, देन द सर्क्यूट विल बी ट्रिप्ड. व्हाट इज द डिफरेंस, पर्टिकुलर डिस्टेंस ए टू बी एक डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस में एक सर्क्यूट ब्रेकर काम करेगा, बी से लेके और सर्क्यूट ब्रेकर काम करेगा. तो डिस्टेंस डिस्टेंस करके अच्छा करे तो ये डिस्टेंस और इम्पीडेंस रिले बताता है. सो डिस्टेंस रिले it is working based on the distance. Okay, ZL, koi pooch liya what is ZL. ZL is the impedance, set is the impedance, impedance of the circuit. Set is equal to V by I, we know set of the AC circuit V by I. Okay, I'll just explain what is distance or impedance relay. Aapke paas ek substation hai A ke aas paas और एक भी जोन है बी, इट इज पॉइंट बी, इसके बीच में हमारा रिले दे दिया है इम्पीडेंस रिले. ओके, इम्पीडेंस रिले क्या करता है, अभी इम्पीडेंस रिले मॉनिटर करता है किसका, इम्पीडेंस का. कैसे मॉनिटर करेगा, इम्पीडेंस वोल्टेज और करंट का रेशियो है तो वोल्टेज मेजर करना है, करंट मेजर करना है. वोल्टेज तो पीटी से मेजर करेगा, करंट तो सीटी से मेजर करेगा. नॉर्मल करंट है, नॉर्मल कंडीशन है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारा इम्पीडेंस जानकारी है हमारे पास कोई प्रॉब्लम नहीं, तो ये रिले ऑपरेट नहीं करेगा. अभी प्रॉब्लम होगा जब करंट ज्यादा होगा, फॉल्ट इधर जगह ये F1 है तो फॉल्ट हो गया,
When fault is there, what happens? The current is very high. Current ज्यादा हो गया तो हमको जानकारी है वोल्टेज कम होगा. जब द वोल्टेज इज लेस एंड करंट इज हाई, इम्पीडेंस चेंज होता है. जब इम्पीडेंस चेंज होता है, ये इम्पीडेंस रिले एक्चुएट होगा. ये इम्पीडेंस रिले एक्चुएट होगा और हमारा सर्क्यूट ब्रेकर ट्रिप होगा. सो विथ रेस्पेक्ट टू ए पर्टिकुलर डिस्टेंस ओनली दिस विल बी वर्किंग. सो दिस इज ए प्रोटेक्शन जोन ए टू बी एंड बी टू सी, सी टू डी, लाइक दैट सेपरेट प्रोटेक्शन जोन विल बी देयर. दैट इज एडवांटेज. ये ट्रांसमिशन लाइन में इधर कोई प्रॉब्लम आ गया कितना डिस्टेंस में, इधर का सर्किट ब्रेकर ट्रिप होता है. सो ये रहा हमारा डिस्टेंस और इम्पीडेंस रिले. ओके, अभी टाइम डिस्टेंस रिले के बारे में हम बताएंगे फर्स्ट में और तेज में. सो इधर जो पहले बार बताया वो ही इधर भी है. पहले आपको समझ में बहुत आसान है ये वाला. आपको क्या मिलेंगे, एक ओवर करंट इधर मिलेगा, ओवर करंट रिले, और इधर एक वोल्टेज मेजरिंग रिले भी रहेगा, वोल्टेज डायरेक्शन भी रहेगा. हमारे लिए क्या चाहिए फाइनली, वी शुड बी गेटिंग दिस ट्रिप सर्क्यूट कॉन्टैक्ट क्लोज्ड. कोई प्रॉब्लम हो गया तो ये कॉन्टैक्ट क्लोज करना है. ओके, कोई प्रॉब्लम हो गया तो ये कॉन्टैक्ट क्लोज करना है. वो कब क्लोज करेगा, ये कोई टाइम के बाद में होना है. सो कैसे दे दिया है वो बताएंगे अभी. ओके, इसमें क्या है, इसमें आप देख सकता है ये सिटी से कोई करंट ज्यादा आ गया तो ये सिटी में सेंस करेगा, और जैसा हमारा ओवर करंट रिले है ये सेंस करेगा, ये डिस्क चालू हो गया तो इधर देख सकता है ये भी रोटेट करेगा. ये रोटेट करेगा तो ये स्प्रिंग है, ये स्प्रिंग भी रोटेट करेगा. ये स्प्रिंग होता है, ये स्प्रिंग रोटेट करके उसके बाद क्या करना है, ये ट्रिप कॉन्टैक्ट को क्लोज करना है. ओके, तो पहले क्या होगा, हमारा सिटी और करंट सेंस करके ये चालू होगा. व्हेन हाई करंट इज देयर, दिस इट इज सेक्शन इज हैविंग सम फ्लक्स एंड बेस्ड ऑन दिस हियर आल्सो सम फ्लक्स विल बी देयर. देन द डिस्क इज रोटेटिंग. व्हेन द डिस्क इज रोटेटिंग, दिस डिस्क आल्सो विल रोटेट व्हिच इज कनेक्टेड टू अ स्प्रिंग. अभी ये स्प्रिंग लोड करता है, स्प्रिंग भी रोटेट करता है. ये स्प्रिंग रोटेट करेगा लेकिन इधर वोल्टेज रहेगा. जब वोल्टेज कम होता है, हमारा शॉर्ट सर्किट होता है तो कुछ वोल्टेज रहेगा, जितना वोल्टेज रहेगा उसके स्ट्रेंथ के अनुसार ये मूवमेंट ब्लॉक करेगा. वोल्टेज बहुत कम है तो ये आसान से मूव करेगा, मूव करके फाइनली ये ट्रिप सर्क्यूट क्लोज करेगा. ओके, सो दिस इज हैपनिंग इन दिस पर्टिकुलर कंडीशन. दिस इज नोन एज टाइम डिस्टेंस रिले. सो इट इज ए कॉम्बिनेशन ऑफ वोल्टेज रिले एंड ए ओवर करंट रिले. दोनों मिलके कुछ टाइम देता है. ये टाइम कैसे मिल गया, ये एक स्प्रिंग है, ये स्प्रिंग जितना समय में एक्चुएट होगा. स्प्रिंग होता क्या है, स्प्रिंग मूव करके टाइट होना है, कुछ टाइम लगेगा. ये स्प्रिंग का मूवमेंट टाइम डिसाइड करता है. तो जब कोई प्रॉब्लम हो गया उसी समय पूरा ऑपरेट नहीं करेगा. आई जस्ट रिपीट इफ रिक्वायर्ड, बट इज आस्किंग मी टू डू दैट. प्लीज लिसन केयरफुली. दिस इज ए ओवर करंट रिले. जब ओवर करंट हो गया ये काम करेगा. क्या करेगा तो क्या है, डिस्क रोटेट करेगा. ओके, सो ये ओवर करंट रिले है. कोई प्रॉब्लम हो गया तो ये डिस्क रोटेट करना है. ये डिस्क आप रोटेट करेगा, ये डिस्क सिटी में कोई ज्यादा करंट आ गया तो एक फ्लक्स इधर आता है, ये फ्लक्स की वजह से ये दूसरा फ्लक्स भी आएगा तो डिस्क एक मोटर जैसा चालू होगा, डिस्क रोटेट होगा. व्हेन दिस डिस्क इज रोटेटिंग स्लोली द स्प्रिंग इट इज गेटिंग लोडेड. दिस स्प्रिंग इट विल बी स्लोली गेटिंग लोडेड, स्लोली रोटेट करेगा. तो ये स्प्रिंग कुछ टाइम लेके रोटेट करके टाइट होगा. When it is rotating, this trip circuit finally will be closing. Okay, so ये इसका आवश्यक क्या है, इसमें कुछ वोल्टेज रहेगा. प्रॉब्लम होके भी कुछ वोल्टेज उसमें है तो टाइम ज्यादा लगेगा. प्रॉब्लम होके पूरा वोल्टेज सर्क्यूट में घर नहीं हो गया तो आसान से ये ट्रिप होगा. ये रिस्ट्रेनिंग के लिए, वोल्टेज रिस्ट्रेनिंग मैग्नेट, ये वाला. ये प्रॉब्लम वाले उसके कोई ज्यादा वोल्टेज रहे तो उसके बाद ट्रिप होगा. ओके, सो दिस इज नोन एज व्हाट, इट इज नोन एज टाइम डिस्टेंस रिले. तो इट विल टेक सम टाइम टू फाइनली ट्रिप. सभी प्रॉब्लम में आसान से ट्रिप नहीं होना है. सोचो कोई ओवरलोड हो गया तो उसी समय ट्रिप नहीं होना है, क्योंकि
ओवरलोड कुछ देर होगा, उसके बाद चालू होगा, तो उसी समय हमारा ट्रिप हो गया था, पूरा लोड ऑफ होगा, हमको वो नहीं चाहिए। सो टाइम क्यों चाहिए? कोई लोड है, ओवरलोड कुछ देर के लिए होगा, आफ्टर दैट टाइम इट विल बी रिमूव्ड अवे। सो वी वांट द ओवरलोड फॉर अ स्मॉल टाइम, देन वी कैन यूज दिस आइटम बिकॉज इट विल टेक सम टाइम टू स्विच ऑफ। सो दैट इज द टाइम रिले विद डिस्टेंस कंडीशन ऑल्सो। नाउ वी बी टेलिंग अबाउट फ्यू थिंग्स अबाउट डिफरेंशियल रिले। इट्स अ मेथड ऑफ प्रोटेक्शन। इट इज अ मेथड ऑफ प्रोटेक्शन, डिफरेंशियल प्रोटेक्शन। इट इज हैविंग टू टाइप्स, वोल्टेज बैलेंस एंड करंट बैलेंस। वील बी सीइंग दैट। अभी किधर यूज करता है? कोई वाइंडिंग है, अल्टरनेटर का वाइंडिंग है, सोचो आपके पास, ये प्रोटेक्ट करने के लिए ये यूज करता है। अल्टरनेटर का वोल्टेज प्रोटेक्ट कर, अल्टरनेटर का वाइंडिंग आपके पास है, आपके पास एक अल्टरनेटर दिया है, ओके, बड़ा अल्टरनेटर है, तो उसके वाइंडिंग प्रोटेक्ट करना जरूरी है, ओके। सो दिस इज नोन एज करंट बैलेंस प्रोटेक्शन। इट इज नोन एज करंट बैलेंस प्रोटेक्शन। वेयर इट इज यूज्ड? इट इज यूज्ड फॉर प्रोटेक्शन ऑफ वाइंडिंग्स, प्रोटेक्शन ऑफ वाइंडिंग। एग्जाम्पल, अल्टरनेटर वाइंडिंग। लेट अस एक्सप्लेन। इफ समबडी इज गेटिंग चैटिंग, अदर पीपल विल बी गेटिंग डिस्टर्ब, बेटर नॉट टू चैट। आई एम अनेबल टू म्यूट इट फ्रॉम माई साइड, ओके। सो दिस इज अ वाइंडिंग एंड नॉर्मल कंडीशन सोचो, अंडर वन एरिया इट इज अर्थ एंड इट इज गोइंग टू द लोड एरिया। अंडर नॉर्मल कंडीशन दिस सिटी करंट एंड दिस सिटी करंट विल बी सेम, ओके। व्हेन द बोथ सिटीज करंट आर सेम, द करंट हियर इन द रिले कॉइल विल बी जीरो, ओके। सो व्हाई इट इज हैपनिंग लाइक दैट? ए करंट विल बी फ्लोइंग फ्रॉम दिस एरिया, दैट इज 5 एम्पियर विल बी एबल टू सी, एंड रिटेनिंग ऑल्सो 5 एम्पियर हियर, and here also you will be seeing 5 ampere is coming, and here also 5 ampere. So from two cities it is equal and opposite. In the central part there is no current in the overcurrent relay, okay. So normal condition mein alternator winding ke dusre side mein CT hai, ye dono CT mein it is creating current, ye dono current equal and opposite hoga, ये ऑपोजिट होगा तो क्या होगा? देर विल बी जीरो करंट। व्हेन देर इज जीरो करंट दिस रिले कॉइल विल नॉट ऑपरेट, द रिले कॉइल विल नॉट ऑपरेट। व्हेन द रिले कॉइल ऑपरेट इट विल वर्किंग नॉर्मली। नाउ व्हेन ए फॉल्ट इज हैपनिंग, अभी कोई फॉल्ट है तो आई विल एक्सप्लेन। इफ सोचो अल्टरनेटर, इसमें कोई प्रॉब्लम हो गया, अल्टरनेटर वाइंडिंग अर्थ हो गया, सोचो इधर ही अर्थ हो गया, ओके। सो सम लीकेज करंट विल बी देयर, सो फ्रॉम वन साइड इट विल बी हैविंग ए करंट एंड दूसरा साइड दूसरा करंट होगा, दोनों डायरेक्शन का करंट सेम नहीं होगा। जब द करंट्स आर नॉट इक्वल, उसमें कुछ डिफरेंस होगा, ओके। तो दोनों साइड पे इक्वल नहीं होगा तो हो क्या होगा? ये करंट डिफरेंस होगा, उसी वजह से दैट विल बी इनिशिएटिंग द ट्रिप कॉइल। सो दिस इज नोन एज वोल्टेज रिले, दिस इज नोन एज द प्रोटेक्शन, current balance protection. I hope you are clear about this differential relay. So आप कोई substation और power station जाए तो ये देखेंगे distance relay वगैरह। distance relay ये है, sorry distance relay नहीं, differential, sorry differential relay, आप ये देखेंगे differential relay। differential relay क्या करेगा? ये coil का दूसरा here और here उसका difference continuously monitor करेगा। मॉनिटर करके एक है तो ये रिले कोई काम नहीं करेगा, कोई प्रॉब्लम वगैरह अल्टरनेटर वाइंडिंग में हो गया, अल्टरनेटर हो सकता है, ट्रांसफार्मर हो सकता है, डिफरेंस चेक करेगा। सो इसको बताता है डिफरेंशियल रिले। देयर आर टू टाइप्स, करंट बैलेंस एंड वोल्टेज बैलेंस। दिस इज नोन एज करंट बैलेंस। अब जो दिखा है वोल्टेज, सॉरी करंट बैलेंस है। आई होप यू आर क्लियर अबाउट दिस एंड विल बी गोइंग टू द नेक्स्ट आइटम, दैट इज नोन एज वोल्टेज बैलेंस। It is simple. So just understand that is what is a differential relay. A differential relay will be having two CTs to measure the two areas of item where the alternator winding is protected. अभी सोचो इधर alternator winding protect किया है. Alternator winding is being protected. If the alternator is winding protected, it will check this side and this side. If both currents are equal and opposite, this relay coil will not operate. Okay. If it is not operating, it is well and good. अभी सोचो ये alternating winding earth हो गया,
कोई प्रॉब्लम से अर्थ हो गया तो क्या होगा, ये दोनों डायरेक्शन साइज का करंट सेम नहीं होगा, दोनों एरिया का करंट नहीं होगा, इसी डायरेक्शन पे 5 हो सकता है, इधर तो 2, तो दोनों में डिफरेंस होगा, बिकॉज ऑफ दैट डिफरेंस इट विल बी क्रिएटिंग प्रॉब्लम. ओके, सो दिस इज द डिफरेंशियल रिले पार्ट एंड दिस इज नोन एज डिफरेंशियल प्रोटेक्शन स्कीम एंड दिस इज जनरली डन फॉर alternators and other windings. Our time will be generally stopping in another few minutes. So these are the schemes of protection. You'll be seeing that item and there are multiple options for protecting these items, and maybe I'll be sharing this PPT, and there are multiple schemes. Now distance we have seen, there is one more type of item, it is known as translay scheme. Just yahi hai feeder ka protection ke liye. What is feeder? You know, it is known as transmission line. Donom ka item, it will be continuously checked and it will be protected by translay scheme. So you are having current, overcurrent or protection schemes here, it will be protected by in the two ends. This is known as translay scheme. Okay, these items I'll be able to share further through my PPT, and if you need that PPT, you can get it from here and you can just make a screenshot of this item, then you'll be able to download this PPT. I am sharing this item, this will be closed within a few time, so please copy this item or just make a screenshot of this item, and don't make mistake to go to the item, the capital letters 3AJ, all the items are capital or small letters dependent. You can just make a screenshot, then after that you will be able to go through this PPT. Whatever item you have taken today, I have shared through this.